मैं सुखविंदर सिंह गरेवाल पिंड कोटली जिला लुधियाना का रहने वाला हाँ। असी प्रोग्रेसिव पिकरी फार्मर एसोसीएशन गुरु अंगद देव वैटरनरी साइंस यूनीवर्सिटी की सहायता नाल पिछले 15 साल तो चला रहे हैं। इत्थे पंजाब भर तो जिहड़े फार्मर ने वो पहुँच के अपनी नवीं तकनीक नाल जिहड़ा साडी जिहड़ी मीटिंग है ये महीने के लास्ट वीरवार हुंदी आ, उहदे विच आके जानकारी लैंदे ने। जिहड़ियां कंपनियां ने चाहे वो पंजाब दियां ने चाहे इंडिया दे ने चाहे इंटरनेशनल ने, वो आके अपने प्रोडक्ट बारे भी जानकारी दिंदियां ने। ये जिहड़ा कारोबार आ पिछले 2 साल तो काफ़ी प्रफुल्लित होया, जिहदा कि रुझान आम मीडिया दे विच तुहानूं देखण नूं मिलदा, क्योंकि इहदे विच जिहड़ा बैनीफिट आ 15-20 गुणा हुंदा। इस करके जिहड़ी ये फार्मिंग आ, जे एक फार्मर 10 फीमेल तो लैके शुरुआत करदा तां उहनूं अच्छी इनकम का सोर्स मिल सकदा, क्योंकि बाकी कित्तियां दे विच तुसीं देख रहे हो भी किसानी दे विच काफ़ी मुश्किलां आ रही ने, जिहड़ी ग्रोथ आ वो काफ़ी घट रही आ। इस करके इस कित्ते नूं अपनाउण दी बहुत जरूरत है, क्योंकि बाहरलियां जिहड़ियां कंट्रियां ने पंजाब वल्लों रुख कर रही ने, जिहड़ा कि इत्थे प्रोसैसिंग प्लांट लाउणा चाहुंदियां ने। क्योंकि पंजाब दे विच जिहड़ी फार्मिंग आ बहुत छोटे लैवल ते आ, पर उहनूं जे आपां देखीए भी काफ़ी हाईलाइट तो हो चुकी आ, पर हजे भी जिहड़ी फार्मिंग का जिहड़ा स्केल आ वो 100-200 जां 500 फार्मर दा हैगा वा, जिहड़े एक जगह ते एक फार्म दे विच पा रहे हैं। इस नूं काफ़ी वड्डे स्केल ते लिजाण दी जरूरत आ। जे आपां इहनूं काफ़ी वड्डे स्केल ते लैके जावांगे तां ही इत्थे जिहड़े होर कंपनियां ने आके अपने माल की सप्लाई करनगियां। जो अज दी रेट दे विच मार्केट हो रही आ, वो दिल्ली नॉर्थ ईस्ट जिन्हों असीं आसाम गुवाहाटी जां दीमापुर कहने आ, इत्थों ट्रक्कां राहीं ते ट्रेनां राहीं भर के एनीमल जिहड़े जिउंदे लाइव लैके जांदे ने, व्यापारी आउंदे ने वो लै जांदे ने। उत्थे अच्छी मार्केट है, जिवें इत्थों 80-90 रुपये नूं खरीदिया जांदा, उत्थे जाके 120, 25, 30 ते 132 रुपए का रेट है उत्थे लाइव का। वो भी आपदा प्रॉफिट अच्छा कढ़दे ने। जिहड़ी ट्रेनिंग आ वो गुरु अंगद देव वैटरनरी साइंस यूनीवर्सिटी दे विचों आके लै सकदे हैं। इत्थे जिहड़े हैड साहब ने जां डायरैक्टर साहब ने, तुसीं उन्हां नूं मिल के इहदे फार्म भर के तुसीं ट्रेनिंग का जिहड़ा फार्म फिल कर सकदे हो। पंजाब सरकार का जिहड़ा पशु पालन महकमा उत्थे भी ट्रेनिंग करवाई जाती है, जिवें पटियाले आ रौणी जिहड़ा अपने नाभे सरकारी फार्म आ उत्थे भी करवाई जाती है, छज्जू माजरे सरकारी फार्म आ उत्थे भी इहदी ट्रेनिंग करवाई जाती है, फिरोजपुर आ मलवाल उत्थे भी जिहड़ा इहदी पिग फार्मिंग की ट्रेनिंग बड़े वधिया तरीके नाल करवाई जाती है। जिहड़ा सहूलतां ने, जिवें आपां अगे ट्रेनिंग करके कहने आ भी 5 दिन की ट्रेनिंग हो गई, उस तो बाद बैंक लोन वो जिहड़ा जिले के डिप्टी डायरैक्टर साहब ने उन्हां दे थ्रू तुहानूं फार्म भर के चंडीगढ़ भेजना पैना वा। उत्थों भेज के थोड़ी जिहड़ी सबसिडी आ 2 लाख रुपया वो थोड़े अपने अकाउंट दे विच आ जावेगी। यूनीवर्सिटी के जिहड़े नंबर ने तुसीं उन्हां ते भी गल कर सकते हो। मेरा अपना नंबर आ जिहड़ा 99 156 32 577 सुखविंदर सिंह मेरा नाम आ। तुसीं मैनूं फोन कर सकते हो। इहदे रिलेटेड जिहड़ी यूनीवर्सिटी दे विच ट्रेनिंग कैंप लगदे ने, वो कैंप ला के तुसीं 5 दिन की जिहड़ी ट्रेनिंग आ वो लगदी रहिंदी आ रेगुलर ही। जदों तुसीं अप्रोच करो तो ला के तुसीं अपनी फार्मिंग शुरू कर सकते हो।